ये है एक्सन डीजल का इंजन और ये कंप्लीट इंजन है नोजल टर्बो के साथ। देखो नोजल भी तीनों लगा हुआ है, टर्बो भी लगा हुआ एकदम से अच्छा वाला, और इसमें पूरा ये कंप्लीट है, फ्लाई व्हील भी लगी हुई है। अगर आपको चाहिए तो फिर हमसे कांटेक्ट करें। अगर कंप्लीट चाहिए तो कंप्लीट मिल जाएगा। इसमें से अगर कुछ निकलवाना चाहते हो तो निकाल कर भी दे देंगे। जैसे नोजल नहीं चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। सिर्फ नोजल चाहिए या सिर्फ टर्बो चाहिए या इंजन टर्बो के साथ चाहिए, जैसा आपको चाहिए वैसा इसमें मिल जाएगा आपको।